मॉर्निंग स्टूडेंट्स, लास्ट क्लास वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट द फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन. सो दिस क्लास वी आर नाउ डिस्कसिंग अबाउट द ओनली प्लांट किंगडम हियर. सो इन द प्लांट किंगडम हाउ मेनी टाइप्स ऑफ और सिस्टम्स ऑफ क्लासिफिकेशन आर देयर. सो वी हैव टू डिस्कस, दिस इज चैप्टर 3 ऑफ योर बायो. सो इन टू किंगडम क्लासिफिकेशन प्लांट किंगडम इंक्लूडेड नॉट ओनली ग्रीन प्लांट्स बट ऑल्सो फंगी, मोनेरल एंड सर्टेन प्रोटिस्ट विच हैव अ सेल वॉल. और जिसके पास सेल वॉल है ऑल आर इंक्लूडेड टुगेदर. किसमें? ना टू किंगडम क्लासिफिकेशन में, लेकिन दैट वॉज नॉट द फैक्ट. तो व्हीटेकर ऑफ फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन प्लांट किंगडम इज नाउ डिवाइडेड इन टू व्हिच वन? थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म एंड एंजियोस्पर्म. तो पहले क्या बोला, टू किंगडम क्लासिफिकेशन के, जब टू किंगडम क्लासिफिकेशन हुआ था एट दैट कंडीशन प्लांट के साथ फंगी, मोनेरा, प्रोटिस्टा सब इंक्लूड, जिसके पास सेल वाला सब एक साथ इंक्लूडेड था. उसके बाद फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में क्या, प्लांट किंगडम अलग से आए. और अगेन नाउ वी आर स्टडी अबाउट द प्लांट किंगडम, दैट प्लांट किंगडम इज नाउ डिवाइडेड इन टू फाइव डिविजन्स. व्हाट आर द डिविजन्स हियर? थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म. ओके, so now the system of classification, three systems of classifications are there, that is called artificial, and in artificial is there natural systems of classification is there, and phylogenetic system of classification is there. So now first one we are coming, artificial system of classification. It is actually was given by Carolus Linnaeus, you know, and based on the androecium structure and vegetative character. Androecium means male reproductive organ and vegetative character and androecium structure ke upar depend karke jo classification hua tha, that was given by Carolus Linnaeus, and name of the classification is artificial system of classification. Gross superficial morphological character, जैसे कि क्या क्या है ना, जो superficial बाहर से जो आपको दिखते हैं morphological character को include किया था इसमें, जैसे हैबिट, कलर, नंबर, शेप ऑफ द लीव्स एक्सेट्रा. एक्चुअली वी आर डिस्कशिंग अबाउट व्हिच वन, प्लांट किंगडम क्लासिफिकेशन एंड उसके जो सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन. एंड दे सेपरेटेड क्लोज रिलेटेड स्पीसीज एंड गिविंग इक्वल वेटेज टू वेजिटेटिव एंड रिप्रोडक्टिव, एंड सेक्शुअल कैरेक्टर इज नॉट एक्सेप्टेड. तो यहाँ पे क्या हुआ ना, ओनली द सुपरफिशियल कैरेक्टरिस्टिक्स आर इंक्लूडेड देयर. That's why कौन कौन सा superficial ना, habit, color, number, shape of leaves etc. और separated closely related species, जो closely related species they are separated here. और equal weightage किस किस को दिए थे ना, vegetative और reproductive दोनों का equal weightage दिया था. sexual character acceptable थे ही नहीं. नेक्स्ट वन नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, इट इज गिवन बाय जॉर्ज बेंथम एंड जोसेफ डाल्टन हुकर. Based on natural affinities among the organism, it is included the external as well as the internal. यहाँ पे क्या था, only morphological और external characteristics. यहाँ पे क्या था, दोनों characteristics were included there. One is external and another is internal. जैसे internal characteristic कौन कौन से, anatomy, ultrastructure, embryology. Okay, so at that these are actually included. Anatomy मतलब अंदर की जो structural organization, that is called anatomy here. Phytochemistry. And these are actually included there. Okay, next one we are coming, the phylogenetic system of classification. Here this is given by Hutchinson and based on the evolutionary relationship among the organism. Okay, evolution, who is evolving and from where they are evolving. So these characteristics, evolutionary characteristics, developmental characteristics are included here. So these are three system of classification. Natural is there, artificial and phylogenetic. Here also in your book also same thing is given to us. Artificial system, natural classification system, and it is coming about the phylogenetic classification of system. And now we are coming about the three types of taxonomy here. Numerical, cytotaxonomy and chemotaxonomy. So what is numerical taxonomy here? Now in consider all the hundreds of observable character and all character are given equal weightage. एंड नंबर एंड कोर्स आर गिवन. कैरेक्टर को हम लोग किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, नंबर या कोर्स से. एंड द कैरेक्टर एंड द डाटा आर देन प्रोसेस्ड यूजिंग द कंप्यूटर. तो एक एक कोड आप दिया गया कैरेक्टर्स को और उसको डाटा के हिसाब से प्रोसेसिंग किया गया है कंप्यूटर में. तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी. टाइप्स ऑफ टैक्सोनॉमी आर स्टार्टिंग नाउ. साइटोटैक्सोनॉमी, इट इज द बेस्ड ऑन साइकोलॉजिकल इन्फॉर्मेशन लाइक नंबर, स्ट्रक्चर, बिहेवियर ऑफ क्रोमोसोम.
सेल के अंदर जो क्रोमोजोम रहता है उसके नंबर क्या है, स्ट्रक्चर कैसा है और बिहेवियर दैट इज इंक्लूडेड इन साइटोटॉक्सोमी ड्यूरिंग सेल डिवीजन, स्पेशली मियोसिस के टाइम जो सेल डिवीजन हो रहे तो उसमें जो क्रोमोजोम की बिहेवियर है, इसकी स्ट्रक्चर, नंबर, दैट इज एक्चुअली दैट इन्फॉर्मेशन इज कॉल्ड साइटोटॉक्सोमी. ऑन केमोटॉक्सोमी इट इज अ सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ प्लांट्स. सो थ्री टाइप्स ऑफ क्लासिफिकेशन वी आर लर्न्ड हियर एज वेल एज थ्री टाइप्स ऑफ टैक्सोनॉमी वी आर लर्निंग हियर. वन इज न्यूमेरिकल जहाँ पे कंप्यूटर और डाटा को आप यूज कर रहे हो. साइटोटॉक्सोनॉमी सेल्यूलर स्ट्रक्चर है रिगार्डिंग द क्रोमोजोम स्ट्रक्चर एंड केमोटॉक्सोनॉमी केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ द प्लांट्स. सो ठीक है, दीज आर ओवर नाउ. नाउ वी आर कमिंग फॉर द फर्स्ट डिवीजन. फर्स्ट डिवीजन इज थैलोफाइटा हियर. हु आर थैलोफाइटा? ना थैलस लाइक स्ट्रक्चर मीन्स सेल ऑर्गेनाइजेशन डिफरेंट स्ट्रक्चर बॉडी ऑर्गेनाइजेशन इज नॉट सो प्रोमिनेंट दैट्स व्हाट इज कॉल्ड थैलस कलेक्शन ऑफ द टिश्यूज. एंड हेयर इज कमिंग द एल्गी आर क्लोरोफिल बियरिंग थैलॉइड ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म. स्पेशली हम लोग क्या लर्न करेंगे इधर एल्गी वी हैव टू लर्न हियर. ओके नेक्स्ट वन दे आर लार्जली एक्वाटिक बोथ मेराइन एंड फ्रेश वाटर. यहाँ पे एल्गी हमेशा क्या होता है क्लोरोफिल बियरिंग होता है मतलब ग्रीन पिगमेंट इज देयर. सम ऑकर इन मॉइस्ट सॉइल स्टोन्स रॉक्स और वुड. सम आर एपिफाइट्स कोई कोई एनिमल्स के ऊपर भी होते हैं ऑन एनिमल्स लाइक स्लॉथ बियर एंड सम आर सिम्बायोटिक इन लाइकन. लाइकन में फंगी के साथ एल्गी का सिम्बायोटिक एसोसिएशन इज देयर. सो दे आर लार्जली क्या होता है एक्वाटिक होता है बोथ द मैराइन भी हो सकता है फ्रेश वाटर भी हो सकता है मॉइस्ट सॉइल स्टोन्स रॉक्स रूट्स के ऊपर हो सकता है कुछ एपिफाइट्स भी हो सकता है और कुछ सिम्बायोटिक. सो दीज आर फर्स्ट क्राइटेरिया वी आर लर्निंग अबाउट द क्राइटेरिया ऑफ थैलोफाइटा. थैलोफाइटा मीन्स एल्गी. नेक्स्ट वन यू आर कमिंग फॉर द असेक्सुअल रिप्रोडक्शन ऑकर्स ड्यूरिंग फेवरेबल कंडीशन by the formation of zoospore or aplanospore. ठीक है, that is actually motile and non-motile condition. ये asexual हो गया. basically reproduction occurs by क्या क्या fragmentation, tubers, stolons, adventitious branches. ठीक है, asexual reproduction और over. basically reproduction के लिए fragmentation है stolon formation, the modified stem, tubers, modified stem, adventitious branches. these are the way of means of vegetative reproduction. सेक्शुअल रिप्रोडक्शन में भी आइसोगैमस जैसे सम स्पीसीज क्लैमाइडोगैनस में होता है एनाइसोगैमस इलोथ्रिक्स में होता है और ओगैमस जैसे वॉल्वॉक्स में होता है. ठीक है, तो यहाँ पे हम आ जाते हैं यहाँ पे एल्गी की ऑलरेडी स्ट्रक्चर्स आपके पास है. सो दीज आर एक्चुअली क्लोरोफाइटा देन इज फियोफाइटा एंड इज रोडोफाइटा. तो आफ्टरवर्ड्स वी आर कमिंग दैट वन. सो यू कैन सी दैट इज इलोथ्रिक्स की स्ट्रक्चर. सो इलोथ्रिक्स की स्ट्रक्चर इज गिवन हियर लुक एट दैट. This is Eulothrix, this is Chlamydomonas structure and this one is the Chlorella, this is Volvox, you know? So this is the structure of Volvox here, Alva it is here and it is actually Hydrodictyon and so all normally 3-4 structure you have to, it is Chlamydomonas ki figure hai, ye Eulothrix ki hai aur it is Volvox ki hai. So this is Chlorella, so these are the structures of actually algae. ओके सो एल्गी की स्ट्रक्चर उसके साथ हमें हम लोगों ने देख लिया कि उसकी रिप्रोडक्शन कैसे होगा असेक्सुअल रिप्रोडक्शन वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जिसमें आइसोगैमस अनाइसोगैमस ओगैमस थ्री कंडीशन भी हो सकते हैं और उसकी स्ट्रक्चर थैलॉइड लाइक स्ट्रक्चर. देर ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म दे आर लार्जली एक्वाटिक एंड दे आर समटाइम्स दे आर अकरिंग ऑन द स्टोन्स रॉक्स एंड एपिफाइट्स एंड एज वेल एज द सिम्बायोटिक एसोसिएशन. नाउ वी आर कमिंग टू द क्लासिफिकेशन ऑफ द एल्गी हियर. द बेस्ड ऑन द टाइप ऑफ पिगमेंट्स एंड इन द नेचर ऑफ रिजर्व फूड एल्गी आर क्लासिफाइड इन टू थ्री क्लासेस. व्हाट आर द क्लासेस हियर? क्लोरोफाइसी फियोफाइसी रोडोफाइसी. क्या है? क्लोरोफाइसी फियोफाइसी एंड रोडोफाइसी. सो फर्स्ट वन यू आर कमिंग अबाउट द क्लोरोफाइसी. आर ऑलरेडी आई टोल्ड यू थ्री टाइप्स ऑफ ऑलरेडी स्ट्रक्चर्स आर देयर ऑलरेडी यू कैन डिस्कस दैट वन ऑल्सो एंड दीज आर द नॉर्मल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एल्गी. इट इज गिवन इन योर बुक इटसेल्फ. देखो ज़ूस्पोर के बारे में बोल के रखा है असेक्सुअल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर एंड फ्रेगमेंटेशन एज वेल एज द इन केस ऑफ द ये रहा आपके वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में क्या क्या है फ्रेगमेंटेशन है और इस फ्रेगमेंट इज डेवलप इन टू अ थैलस. ज़ूस्पोर है दे आर फ्लैजेलेटेड मोटाइल जर्मिनेशन गिव राइज टू न्यू प्लांट. सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आइसोगैमस अनाइसोगैमस ओगैमस थ्री टाइप्स हो सकते हैं. ओगैमस की रिजल्ट वॉल्वॉक्स है. ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि द एग्जाम्पल ऑफ ओगैमस टाइप ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन एल्गी तो आपको तब वॉल्वॉक्स की बोलना पड़ेगा फ्यूकस बोलना पड़ेगा. ये वॉल्वॉक्स है ये क्लैमाइडोमोनस की स्ट्रक्चर है
ये कारा की स्ट्रक्चर है. दीज ऑल आर कमिंग अबाउट द एल्गी हेयर दैट वी ऑल्सो सो मेनी आर देयर. इट इज यू कैन सी लैमिनेरिया है, फ्यूकस है, सो ऑल दीज थिंग्स वी विल लर्न अफ्टरवर्ड्स. नेक्स्ट वी आर कमिंग. तो मेन कंडीशन क्या होना चाहिए, एक तो पिगमेंट है ना, पिगमेंट और एक रिजर्व फूड. ये दोनों कंडीशन को डिपेंड करके हम तीनों क्लासिफाई किए गए. तो क्लोरोफाइल से क्या है, दे आर कॉमनली कॉल्ड ग्रीन एल्गी एंड ऑकर बोथ इन मैराइन एंड फ्रेश वाटर. ओके, दे आर कॉल्ड ग्रीन एल्गी बिकॉज ग्रीन पिगमेंट इज देयर और मैराइन और फ्रेश दोनों वाटर में अवेलेबल है. मेन पिगमेंट इज क्लोरोफिल ए एंड बी. देखो क्लोरो आपको पिगमेंट के ऊपर थोड़ा सा कंसंट्रेट करनी है, साथ ही साथ स्टोरेज फूड. तो पिगमेंट क्या है, ए एंड बी दे ऑल्सो पॉजेस द कैरोटीन एंड जैंथोफिल. द पिगमेंट्स आर लोकेटेड इन क्लोरोप्लास्ट है ना. पिगमेंट्स क्लोरोफिल कहाँ पर रहता है, क्लोरोप्लास्ट में. क्लोरोप्लास्ट ऑल्सो पॉजेस पाइरिनॉइड विच कॉन्टेंट स्टार्च एंड प्रोटीन है ना. पाइरिनॉइड होता है क्लोरोप्लास्ट के अंदर और जिस ये जो क्या कंटेन करते हैं ना, प्रोटीन विच स्टार्च एंड फूड में ऑल्सो भी स्टोर इन द फॉर्म ऑफ ऑयल ड्रॉपलेट्स. फूड कैसे स्टोर होता है क्लोरोफाइल में, ऑयल ड्रॉपलेट की सबसे. क्लोरोप्लास्ट की शेप कैसे हो सकता है, कप शेप्ड हो सकता है, डिस्कॉइडल, रेटिक्यूलेट, स्पाइरल, रिबॉन लाइक ऐसे स्ट्रक्चर हो सकता है. प्लेट लाइक जैसे भी चाहे हो सकता है, रिबॉन लाइक से स्पाइर वगैरह में आ जाएगा है ना. रेटिक्यूलेट, स्पाइरल, डिस्कॉइडल, ये इसको हम लोग क्या बोलते हैं ना, ये है ये जो कप शेप्ड स्ट्रक्चर है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं ना, क्लोरोप्लास्ट एंड पाइरिनॉइड है ना. ठीक है, सो नाउ वी आर कमिंग. पाइरिनॉइड एक्चुअली इट इज एक्चुअली सब्सटेंस प्रेजेंट इनसाइड द क्लोरोप्लास्ट एंड दैट कॉन्टेंट स्टार्च एंड प्रोटीन. नेक्स्ट वन वी आर कमिंग. सो क्लोरोफाइसी इज ओवर नाउ. क्लोरोफाइसी सेल्स हैव रिजिड सेल वॉल मेड अप ऑफ सेल्युलोज, इनर साइड सेल्युलोज, आउटसाइड क्या होता है पेक्टिन है ना. और वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन इज बाय फ्रेगमेंटेशन, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज बाय फॉर्मेशन ऑफ जूस्पोर विद इन जूस्पोर एंजिया. इट इज मोटाइल एक्चुअली. सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज ऑन बाय फॉर्मेशन ऑफ गैमेट्स, इट मे बी आइसोगैमस, एन आइसोगैमस, ओगैमस. तो कैरेक्टरिस्टिक्स वही का हुई है. क्लोरोफाइल में मेन पिगमेंट कौन होता है, क्लोरोफिल ए एंड बी एंड कैरोटीन जैंथोफिल है ना. ये हो क्लोरोफिल ए एंड बी कैरोटीन जैंथोफिल है और पिगमेंट रहता है और उसके साथ साथ क्या होता है ना, उसके पास क्लोरोप्लास्ट, कप शेड, स्पाइरल, उसके अंदर जो पाइरिनॉइड रहता है उसके कंटेंट स्टार्च एंड प्रोटीन. फूड कैसे स्टोर होता है ना, ऑयल ड्रॉपलेट्स के हिसाब से. और उसमें दो टाइप लेयर होता है सेल वॉल, दैट इज रिजिड सेल वॉल, सेलुलोज, और बाहर की साइड में पेक्टिन. वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन बाय फ्रेगमेंटेशन, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाय जूस्पोर, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाय थ्री टाइप्स, एनिसोगैमस, ओगैमस एंड आइसोगैमस. इसमें एग्जांपल क्या क्या, स्पाइरोगैरा है, यूलोथ्रिक्स है, क्लैमाइडोमोनास है, कारा है. यहाँ पे कारा और क्लैमाइडोमोनास दोनों की आपके आपके बुक में भी है, तीनों का डायग्राम इधर. अच्छा, नेक्स्ट वन यू आर कमिंग फॉर फ्योफाइसी. इन द फ्योफाइसी द मेंबर्स आर कॉमनली कॉल्ड ब्राउन एल्गी. इसको जैसे ग्रीन एल्गी बोलते हो, इसको क्या बोलते हैं ना, ब्राउन एल्गी. एंड मोस्टली दे आर मेराइन. यहाँ पे दोनों ही था, मेराइन कंडीशन एज वेल एज द फ्रेश वाटर कंडीशन. यहाँ पे मेराइन कंडीशन है. द प्लांट बॉडी अटैच टू द सबस्ट्रेटम, मतलब जहाँ पे रहता है उसके साथ अटैच कर किससे रहता है ना, होल्ड फास्ट. देखो यहाँ पे लिखा हुआ है होल्ड फास्ट, आपके बुक में भी है, देखना. ये रहा, ये तीनों जो है दे आर फ्योफाइसी के अंडर में आएगा. तो ये होल्ड फास्ट है और उसके बाद स्टॉक लाइक जो है दैट इज कॉल्ड स्टाइल एंड लीफ लाइक दैट इज कॉल्ड फ्रॉन्ट. ठीक है, तो यहाँ पे बोल के रखा है द प्लांट बॉडी इज अटैच टू द सबस्टेटम बाय अ होल्ड फास्ट हैज अ स्टॉक कॉल्ड स्टाइल एंड लीफ लाइक फोटोसिंथेटिक ऑर्गन कॉल्ड फ्रॉन्ट. ठीक है, दे पॉजिस पिगमेंट, कौन कौन सा पिगमेंट है, क्लोरोफिल ए एंड सी, कैरोटीन एंड जैंथोफिल. पहले कौन सा था, ए एंड बी, कैरोटीन जैंथोफिल. यहाँ पे कैरोटीन एंड जैंथोफिल साथ ही साथ ए एंड सी हो गया अभी. अच्छा, बट द कलर ऑफ द थैलस वेरीज फ्रॉम ऑलिव ग्रीन टू वेरियस शेड्स ऑफ ब्राउन डिपेंडिंग ऑन द अमाउंट ऑफ विच वन फ्यूकोजैंथिन अ जैंथोफिल पिगमेंट. ठीक है, तो इसमें फ्यूकोजैंथिन रहता है इसलिए इसकी गोल्डन ब्राउन जो कलर रहता है, ऑलिव ग्रीन कलर रहता है. अच्छा, फूड किसके हिसाब से स्टोर होता है ना, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स कौन कौन से है, लैमिनारिन एंड मैनिटॉल. ठीक है, वेजिटेटिव सेल्स हैव अ सेल वॉल ऑफ सेलुलोज एंड कवर दैट इज कवर्ड ओवर बाय अ जिलेटिनस सब्सटेंस कॉल्ड द एल्गिन है ना. आउटर सेल वॉल सेलुलोज रहेगा लेकिन उसमें कवर किसकी रहेगा, कवर रहेगा एल्गिन की है ना. अच्छा, प्रोटोप्लास्ट कॉन्टेन सेंट्रली लोकेटेड वैकॉल एंड न्यूक्लियस इन एडिशन टू द प्लास्टिक. प्रोटोप्लास्ट अंतर मतलब सेलवाल के अंदर जो प्रोटोप्लास्ट है उसमें क्या क्या रहेगा, एक वैक्यूल रहेगा, न्यूक्लियस रहेगा अलोंग विद द प्लास्टिक. ठीक है, प्लास्टिक में क्या रहेगा ना, प्लास्टिक में मेन पिगमेंट रहेगा क्लोरोफिल ए एंड सी एज वेल एज द फ्यूकोजैंथिन कैरोटीन जैंथोफिल पिगमेंट. अच्छा, इसके बाद वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन बाय फ्रेगमेंटेशन, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज बाय द फॉर्मेशन ऑफ द पीआर सेप जूस्पोर विथ टू अनइक्वल लैटरली इंसर्टेड फ्लैजेला
सेक्सुअल रिप्रोडक्शन रेंजेस फ्रॉम आइसोगामी एनाइसोगामी ओगामी एंड फ्यूजन ऑफ गैमेट्स में ऑकर इन वाटर और इनसाइड द ओगोनियम। बात हुई है ये तीनों जो कंडीशन है बराबर है किसकी, ना क्लोरोफाइस के बराबर। इसमें भी हुई था कि फ्रेगमेंटेशन था वेजिटेटिव, एसेक्सुअल में क्या था, इसका भी जूसपोर था, इसका भी जूसपोर, जूसपोर में टू अनइक्वल फ्लैजेला है। और इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या है ना, इसका भी आइसोगामी एनाइसोगामी ओगामी, इसका भी आइसोगामी एनाइसोगामी ओगामी। इसमें एग्जांपल क्या है, एक्टोकार्पस, डिक्टियोटा, लैमिना, लैमिनारिया एंड सर्गासम एंड फ्यूकस। यहाँ पे तीनों का कंडीशन आपको देके रखा है। तो फ्यूकस एंड नेक्स्ट वन इज कमिंग अबाउट द, ये फ्यूकस है, ये लैमिनारिया, ये डिक्टियोटा है। तो ये तीनों ही है फियोफाइसी के अंडर में। तीनों में होल्ड फास्ट है, देखो स्टाइफ है, फ्रॉन्ट है, इसमें मिडरिब है, यहाँ पे फ्रॉन्ट और लिप लाइक स्ट्रक्चर को हम क्या बोलेंगे, फ्रॉन्ट। इसके बाद आ जाते हैं रोडोफाइसी, दैट इज द मेंबर्स आर कॉमनली कॉल्ड द रेड एल्गी। तो हमें फर्स्ट था ग्रीन एल्गी, देन ब्राउन एल्गी, देन रेड एल्गी। दे आर मोस्टली मैराइन बोथ इन शैलो वाटर एंड एट ग्रेट डेप्थ। द कैरेक्टरिस्टिक्स रेड कलर इज ड्यू टू द प्रीडोमिनेंस ऑफ रेड पिगमेंट आर फाइकोएरिथ्रिन। रेड कलर किस बात के लिए होता है ना, पिगमेंट रहता है, कौन सा पिगमेंट, आर फाइकोएरिथ्रिन। अदर पिगमेंट्स क्या क्या रहता है ना, ब्लू कलर आर फाइकोसाइनिन रहता है, क्लोरोफिल ए एंड डी। देखो यहाँ पे क्लोरोफिल ए एंड डी, क्लोरोफिल ए एंड सी, क्लोरोफिल ए एंड बी। तो ये तीनों कंडीशन तो समझ में आ गए। अच्छा इसके क्या था स्टोरेज, था वेल ड्रॉपलेट्स, इसमें स्टोरेज था लैमिनारी मैनिटॉल। यहाँ पे स्टोरेज क्या आता है, अकबर देख लेते हैं हम, फ्लोरिडियन स्टार्च एक बार देख लेते हैं इसको। अच्छा द रिजर्व फूड इन द फॉर्म ऑफ फ्लोरिडियन स्टार्च है ना, फ्लोरिडियन स्टार्च रिजर्व फूड व्हिच इज सिमिलर टू अ माइलोपेक्टिन एंड ग्लाइकोजन। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन इज बाई फ्रेगमेंटेशन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाई नॉन मोटाइल स्पोर। पहले था जूसपोर वाला कंडीशन, यहाँ पे अप्लानोस्पोर आ गए। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज ओगामस एंड द गैमेट्स आर नॉन मोटाइल। ठीक है, यहाँ पे जो एसेक्सुअल स्पोर्स एंड द सेक्सुअल गैमेट बोथ आर नॉन मोटाइल इन कंडीशन, यही डिफरेंस है इसका रोडोफाइसी का। अच्छा पोरफाइरा, पॉलीसाइफोनिया, जेलिडियम, ग्रेसिलेरिया। तो यहाँ पे देखो दोनों कंडीशन देके रखा है, तो पोरफाइरा ये पॉलीसाइफोनिया, ये दोनों रेडोफाइटिक रोडोफाइसिक अंडर में आ जाएगा। ये देखो तीनों यहाँ पे तीनों का ही जो कैरेक्टरिस्टिक्स अभी हम लोगों ने लर्न किया, ये तीनों इधर देके रखा है, क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी एंड रोडोफाइसी की कैरेक्टरिस्टिक्स एंड साथ ही साथ तीनों की मेजर डिफरेंशिएशन। देखो ग्रीन एल्गी क्लोरोफाइसी, मेजर पिगमेंट क्लोरोफिल ए बी, स्टोर फूड जो स्टार्च है सेल वॉल सेल्यूलोज एंड द फ्लैजेला नंबर एंड पोजिशन ऑफ द इंसर्शन इज 2-8 एंड इट इज एपिकल है ना। और हैबिटेट क्या होगा, फ्रेश वाटर, ब्रैकिश वाटर, सॉल्ट वाटर। फियोफाइसी ब्राउन एल्गी, क्लोरोफिल ए सी, फ्यूकोजैंथिन, मैनिटॉल, लैमिनारिन, सेल्यूलोज एंड एल्गिन। एल्गिन मतलब आउटसाइड द सेल्यूलोज, एल्गिन इज देयर, यहाँ पे सेल्यूलोज ओनली पेक्टिन के साथ ऑफकोर्स। अनइक्वल एंड लैटरल एंड यहाँ फ्लैजेला जो है दैट इज अनइक्वल एंड लैटरल। और यहाँ पे फ्रेश वाटर, ब्रैकिश वाटर, सॉल्ट वाटर। रोडोफाइसी रेड एल्गी, क्लोरोफिल ए डी, फाइकोएरिथ्रिन, मेन मेन जो पिगमेंट वो देके रखा है। क्लोरोफ्लोरिडियन स्टार्च इसकी जो स्टोरेज फूड है, सेल वॉल सेल्यूलोज, पेक्टिन एंड पॉलीसल्फेट एस्टर। एब्सेंट है इसमें फ्लैजेला और फ्रेश वाटर, क्योंकि यहाँ पे नॉन मोटाइल स्पोर और नॉन मोटाइल गैमेट में होता है। और वाटर फ्रेश वाटर, ब्रैकिश वाटर, सॉल्ट वाटर, ये सबका डिफरेंशिएशन है। अच्छा नेक्स्ट वन वी आर कमिंग फॉर, देखो डिविशन ब्रायोफाइट। अच्छा इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस एक बार समझा देते हैं इसको। एल्गी आर कैरिंग आउट द हाफ ऑफ द टोटल कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन ऑन अर्थ बाय द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस। ठीक है, एल्गिन ब्राउन एल्गी एंड कैराजेनिन रेड एल्गी प्रोड्यूस अ लार्ज अमाउंट ऑफ हाइड्रोक्लोराइड। हाइड्रोक्लोराइड मतलब वाटर होल्डिंग कैपेसिटी, जिसके पास बेस ज़्यादा होगा सेल सब्सटेंट को हम क्या बोलते हैं, हाइड्रोक्लोराइड। कहाँ से आता है, ब्राउन एल्गी में जो एल्गिन होता है मतलब आउटसाइड मेम्ब्रेन, और एंड कैराजेनिन रेड एल्गी में जो कैराजेनिन होता है, इन दोनों में से ये हाइड्रोक्लोराइड प्रोडक्शन होता है। और दैट वी आर यूजिंग फॉर वाटर होल्डिंग कैपेसिटी पर्पस। द एल्गी जेलिडियम एंड ग्रेसिलेरिया आर यूज टू प्रोड्यूस एगर। एगर किस काम में यूज होता है ना, विच इज यूज टू प्रिपरेशन ऑफ द आइसक्रीम एंड जेलीज एंड टू ग्रो द माइक्रोब्स। ठीक है, तो कहाँ से आता है, जेलिडियम एंड ग्रेसिलेरिया। सम प्रोटीन रिच एल्गी लाइक क्लोरेला एंड स्पिरुलिना दैट इज आर यूज एज फूड सप्लीमेंट बाई सेलर्स एंड स्पेस ट्रेवलर्स। सो ये बहुत बार क्वेश्चन में आता है कि हु आर एक्चुअली यूजिंग फॉर द फूड सप्लीमेंट, गिव द नेम। तो यहाँ पे क्लोरेला एंड स्पिरुलिना बोथ आर एक्चुअली दे आर यूजिंग फॉर फूड सप्लीमेंट बाई द सेलर्स एंड स्पेस ट्रेवलर्स।
एंड अबाउट 70 स्पीसीज ऑफ मेरेन एल्गी यूज एज फूड, है ना, जैसे पोरफायरा, लैमिनरिया, सरगसम, ये फूड के हिसाब से भी यूज होता है. सो दीज आर एक्चुअली इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस. इसमें से मेन मेन वही है एल्गिन कैराजिनिन वाले याद रखना, जेरिडियम ग्रासलेरिया वाला यूज करना जो एगार को प्रोड्यूस करते हैं, यहाँ पे हाइड्रोक्लोरिक प्रोडक्शन हो रहे हैं, यहाँ पे ब्लू ग्रीन मतलब स्पिरुलिना एंड क्लोरेला जो एक्चुअली सप्लीमेंट फूड सप्लीमेंट हिसाब से यूज होता है. सो दीज आर मेन मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है. ओके, सो नेक्स्ट वन वी हैव टू स्टडी अबाउट द ब्रायोफाइटा मोशेस लिवरवर्ट्स. ओके, सो नेक्स्ट वी स्टडी अबाउट द ब्रायोफाइटा एंड नेक्स्ट वन टेटोफाइटा ऑल्सो वी स्टडी. ओके,